जब जिंदगी में बहुत बड़ा झटका लगे ना, मन ही मन में सोचना भगवान ने चांस दिया है और ये चांस सबको नहीं मिलता है, मुझे मिला है, इसलिए हमेशा ध्यान रखना है। अगर आप ऐसी जगह हैं जहाँ खाना भी अच्छा मिल रहा है, मौसम भी अच्छा है, बरसात भी बढ़िया है, हर चीज का सुकून है, तो आप बढ़िया जिंदगी जी तो लेंगे, कोई कमाल नहीं कर पाएंगे। कमाल वही करेगा जिसने क्राइसिस झेला होगा, उस क्राइसिस को टर्न किया होगा अपनी अचीवमेंट्स में, उसके बिना कुछ बड़ा कर ही नहीं सकते। एक वाक्य मैं कहता हूं, महात्मा गांधी कोई तभी बन सकता है जब देश पराधीन हो, आजाद देश में महात्मा गांधी बन ही नहीं सकता कोई।